आशा करता हूँ सभी बढ़िया होंगे। तो यार 21 डेज चैलेंज तो मेरा गया, और वो ऐसा गया कि मतलब 7 दिन का गैप आ गया बीच में। तो यार हुआ क्या, मेरी हो गई थी तबीयत खराब 2 तारीख को, और 2 तारीख के बाद से अब जाके मैं रिकवर हुआ हूँ। अभी भी वीकनेस है, बोलने में थोड़ा बहुत तो सांस फूल ही रही है। तो यार इसी चक्कर में मेरा 21 डे चैलेंज चला गया। बट कोई नहीं, आज से दोबारा स्टार्ट कर रहा हूँ मैं। प्लीज़ वीडियो को पूरी देखना। जस्ट अभी मैं नीचे जा रहा हूँ और देख रहा हूँ पापा नीचे भट बना रहे हैं। तो आपको बताता हूँ भट के बारे में। भट एक दाल है एक्चुअली उत्तराखंड की, तो वो आज पापा बना रहे हैं, तो मैं आपको उस चीज़ को दिखाता हूँ। तो यार ये पापा यहाँ पे भट बना रहे हैं। हाँ, तो ये है भट, और तो पापा ही बनाते हैं इसको। तो भाई किस वाले काम में आती है? ये दाल होती है उत्तराखंड की ना। इसकी दाल भी बनती है, इसको पीस के मिक्सी में पीस के इसके डुबके भी बनते हैं। हमारे उत्तराखंड की बहुत बढ़िया दाल होती है, भट नाम है इसका। तो इसको हम ऐसे भून रहे ना, ये तो ऐसे भूनेंगे, भून के खाएंगे इसको। जैसे चने खाते हैं, तो ये जुकाम वगैरह वगैरह गला वगैरह भी ठीक करता है। अच्छा। भुनी हुई जो चीज होती है गले को सही करती है, जुकाम को भी हेल्प मिलती है, इससे काफी अच्छा है। सही है। तो अभी इसका तरी बनाओगे ना आप जो पानी वानी से? ये तो अभी हम ऐसे खाने के लिए बना रहे हैं। अच्छा, नॉर्मल खाने के लिए? हाँ, भुने हुए जैसे चने खाते हैं। अच्छा, तो यही तो गले को सही करता है। अच्छा। अगर भून के हम इसको अगर दाल बनाना चाहे तो भून के इसके ऐसे मसाले वसाले डाल के पानी डाल के फिर दाल बन जाती है इसकी। ठीक। फिर भिगा के अगर पीस के बनाते तो डुबके बन जाते हैं। ये ना हमारे ना एक्चुअली उत्तराखंड में मिलती है, मतलब ना उत्तराखंड की फेमस दाल है ये। इसको भट बोलते हैं, और काफ़ी पहाड़ियों को पता भी होगा इस चीज़ के बारे में। ये गुड़ के साथ जैसे मर्जी खा लो। बरसात में वहाँ यही तो खाते थे। बरसात में भी ठंड में जितनी ठंड पड़ेगी वहाँ चूक बड़े खाएगा। तो चलो यार अभी ऊपर चल के देखते हैं थोड़ा सा ऊपर का कैसा हो रहा है मौसम। ऊपर चल के देखते हैं थोड़ा सा आज मौसम कैसा हो रहा है। भाई मौसम तो एकदम बहुत सही मौसम हो रहा है यार अभी तो। पता पहले यहाँ पर थे ना, सामने से द्वारका दिखता था पूरा, लेकिन अभी क्या है सारे इतने सामने घर बन चुके हैं ना कि यहाँ दिख ही नहीं रहा है कुछ। आजा तू भी आजा, मौसम के मजे ले। टफी कहाँ है? ओए टफी क्या हाल चाल है भाई? आ तो ये टफी बुला रहा है तेरे को। तो नहीं आ रहा तू डरता है क्या टफी से? ओहो एक्सरसाइज चल रही है भाई की एक्सरसाइज। डंबल भी पड़े हैं देखो भाई के साइड में, फुल ऑन। तो यार अब चलो नीचे चलते हैं और चाय बनाते हैं। बहुत टाइम से चाय नहीं बन रही। ये देखो मेरा एक ट्राइपॉड, एक काफ़ी टाइम से इसकी वीडियो भी देखी होगी। ये ट्राइपॉड मैंने लिया था और मतलब मैंने ये यूज़ ही नहीं करा अभी तक, तो आज इसको यूज़ कर लेते हैं। मैं ट्राइपॉड पे लगाता हूँ। तो अभी ये ट्राइपॉड पे लगा दिया है। तो ट्राइपॉड अभी जस्ट मैं नीचे जा रहा हूँ चाय पीने के लिए। आप लोग क्यों ना चाय में? बस चाय दूध वाली बनाता हूँ। हाँ, वो वाली बनती नहीं है मेरे से। हाँ, मैं नॉर्मल बना रहा हूँ दूध वाली। चीनी नहीं डालूं। अभी क्या हुआ था ना, कुछ दिन पहले ना वो जो नहीं बिना दूध वाली चाय बनाई थी, और इतनी ज़्यादा चाय पत्ती डाल दी, मूड खराब हो गया घर वालों का।
तो यार बात करता हूँ यार, अभी हुआ क्या ना, सबसे पहले 2 तारीख को आया पापा को फीवर, तो और उसके बाद हो गई थी हालत टाइट हो गई थी, टेंशन हो गई थी यार ये फीवर आ क्यों गया। फिर क्या हुआ, पापा का टेस्ट कराया, पापा आया नेगेटिव, और उसके बाद मम्मी को फीवर आ गया, और उसके बाद मेरी तबीयत खराब होने लग गई। ठीक है, तो लेकिन यार ये क्या है कि नेगेटिव पापा आए थे, तो इसलिए दिल में राहत थी कि चलो यार अब किसी को कुछ भी नहीं है, क्योंकि ठीक है ना। तो बस वही चीज़ को मतलब एक टेंशन लगी रहती है ना यार, ये पॉजिटिव आ जाए। ऑल पॉजिटिव अभी भी बंदा अगर हो रहा है तो बंदा रिकवर हो रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। लास्ट अप्रैल में मुझे भी हुआ था, मैं रिकवर करा, और मेरे काफ़ी फ्रेंड्स को हुआ था, सब रिकवर करा। डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, अगर नॉर्मल से प्रिकॉशंस लेते हो ना, घर में भी दवाई अगर टाइम से लेते हो तो 101% सही हो जाओगे। डर की वजह से मैं सोचा था यार कहीं पापा को भी ना हो जाए, तो बस ऐसा है ना। अभी चलो भगवान की दया से सारा नॉर्मल है, हर चीज़ बिल्कुल सब चीज़ सही है, और आज हम लोग तो बैठ भी रहे हैं सही है तरीके से। और बस तो यही इस वजह से यार 21 डे चैलेंज तो मेरा गया, और वीडियोस नहीं बना पाया, नहीं कर पाया। तो अब रेगुलर बेसिस पे वीडियो आएंगी, ज़रूर से ज़रूर देखना। तो चलो चाय लेके ऊपर चलते हैं, चाय बन गई, शायद ही काली बन गई। तो फाइनली चाय रेडी हो गई है ऊपर की तरफ। सो गाइस, वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, और एक बार मेरे कहने पर वो जो भट्ट वाली दाल है ना, उसको ज़रूर ट्राई करना। उत्तराखंड में मिल जाएगी, अगर कभी आप उत्तराखंड जा रहे हैं, हल्द्वानी, नैनीताल या अल्मोड़ा, बागेश्वर कहीं भी जा रहे हैं, तो आप एक बार वो दाल लेना और ज़रूर ट्राई करना, और आपको वो बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो बस आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, मास्क पहने रखें, और जो भी करें क्रिएटिव करें। बाय।